देख सकते हैं हम खड़े हैं भूंतर में होता खड़े हैं। बहुत ही बुरा हाल है, तबाही है। पीछे नाली में बादल फट चुका है, बहुत बुरा हाल है। अब देख सकते हैं आप क्या हाल है, क्या मंजर दिखाई दे रहा है। सामने जो बिल्डिंग बनी हुई है पूरी पानी की चपेट में आ गई है। ये पुल के पिलरों के ऊपर भी पानी पानी पहुँच चुका है। वो जो पुल के ऊपर दिखाएंगे, मैं अपने कैमरा मैन को बोलूँगा इसके जो इतने लापरवाह इंसान जो खड़े हैं पुल के ऊपर, उनको अपनी ज़िंदगी का जरा भी खौफ नहीं है। ऐसे खड़े हैं जैसे